नमस्ते। रिद्धि फार्मा एजेंसी लेकर आया है 5 महत्वपूर्ण खांसी की सिरप। फर्स्ट, पेनाड्रिल ड्राई वेट कफ के लिए। सेकेंड, एम्ब्रोडिल एलेक्स गले में खुजली के लिए। थर्ड, कोरेक्स डीएक्स एलर्जिक खांसी के लिए। फोर्थ, एस्कॉरिल प्लस छाती में जकड़न के लिए। फिफ्थ, चेरिक ऑफ एलएस अस्थमा एंड ब्रोंकाइटिस के लिए। थैंक यू सो मच।